तो दोस्तों, अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री वाला साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करना है, चलो आज दिखाते हैं। और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करना। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। पहले इसमें टच करना है, टच करना है, गूगल में सर्च करना है। तो अब ये सर्च करेगा माई, तो इधर लिखा आ गया है माई इंस्टेंट साउंड। इसमें टच करना है। टच करने के बाद जो पहले वाला है द लार्ज इंस्टेंट साउंड, इसमें टच करना है। टच करने के बाद तो आ गया है। तो देख सकते हो भाई लोग, ये पूरा फ्री है। तो ये डाउनलोड कैसे करना है, तो इसमें टच करेगा। टच करने का नीचे में जो है तो ये डाउनलोड MP3, तो इसमें टच करना है तो डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं पहले भी किया था, फिर भी कर लेते हैं, दोबारा कर लेते हैं। तो मेरा डाउनलोड हो चुका है। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों।